देश को मिली 8वीं वंदे भारत ट्रेन की सौगात। दोस्तों, 15 जनवरी 2023 मकर संक्रांति वाले दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 8वीं वंदे भारत ट्रेन का इनॉग्रेशन किया गया और ये ट्रेन तेलंगाना राज्य के सिकंदराबाद को विशाखापट्टनम से जोड़ेगा, जो कि 700 किलोमीटर के डिस्टेंस को ये ट्रेन मात्र 8 घंटों में पूरा करेगी। इसमें इसके कुल 4 स्टॉपेज होंगे: राजमुंद्री, विजयवाड़ा और वरंगल। गाइस, ये दक्षिण भारत की दूसरी वंदे भारत ट्रेन है और पहली ट्रेन मैसूर से चेन्नई के बीच चल रही है। इस ट्रेन के फेयर की बात करें तो इकोनॉमी चेयर कार का फेयर सिकंदराबाद से विशाखापट्टनम का 1665 रुपए है, वह एग्जीक्यूटिव क्लास का फेयर 3120 रुपए है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लें।